गाइस, गुड इवनिंग। मैं काफ़ी दिनों बाद लाइव आई हूँ। ये देखिए, आज मैंने अपना किचन चेंज किया है, डेकोरेशन। और फिर इधर मैं डिनर बना रही हूँ। इधर मेरा चावल कंप्लीट है। इधर मेरा चिकन बनेगा। इधर सैलेड बना के रखी है, थोड़ा प्याज काट के। इधर चिकन है। और देखिए, मैं अपना डेकोरेशन पूरा फुल्ली चेंज कर दिया। और कैसा लग रहा है ये बताइए, ठीक है आप लोग। और आप लोग की दुआ से मैं एकदम फर्स्ट क्लास में एकदम ठीक हो गई हूँ। ठीक है गाइस, ऐसे सपोर्ट कीजिए, ऐसी दुआ कीजिए, मैं स्वस्थ रहूँ, मस्त रहूँ। ठीक है, ठीक है। मैं बना लेती हूँ जल्दी जल्दी ये चिकन, क्योंकि अभी ये जब ये प्याज फ्राई हो जाएगा तब मैं ये चिकन को इसमें डालूँगी। ठीक है, तब तक मैं इसको ऐसे चला के भूज रही हूँ। ठीक है, और इधर मेरे बेटू मनी स्मोकी बेटू का इसमें चिकन हो रहा है बॉयल। ठीक है गाइस, वीडियो अच्छा लगे तो थोड़ा लाइक सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को, मेरे को भी सपोर्ट कीजिए। कि मेरे साथ इतने बड़ा हादसा हो जा रहा है ना, फिर भी मैं ठीक होके खड़ी हो जा रही हूँ ना। क्योंकि तो दिल में तो पता नहीं क्या हो रहा है, पर शायद सबकी दुआ से ही मैं ठीक हो रही हूँ। ठीक है गाइस, अगर वीडियो अच्छा लगे तो चिकन खाना है तो चले आइए। ठीक है, देखिए कितना बड़ा बड़ा लेग पीस भी है। ठीक है, ठीक है गाइस, गुड नाइट। अब चलिए जल्दी जल्दी बना लूँ, फिर हम लोग खाऊँगी। ठीक है, और डेकोरेशन कैसा लगा इसके लिए भी थोड़ा कमेंट में मुझको बताइएगा कि मेरा डेकोरेशन कैसा लगा है। ठीक है, क्योंकि रूम मेरा आदत है चेंज करने का। ठीक है, थोड़ा थोड़ा डेकोरेशन चेंज कर लेते हैं, क्योंकि इतना दिन मेरी तबीयत खराब था, इसलिए फिर मैं सब नहीं कर पा रही थी। मैंने जैसे तैसे कर रही थी, अब मैं एकदम स्वस्थ हूँ तो इसलिए मैं सोची थोड़ा डेकोरेशन भी चेंज कर देती हूँ। ठीक है, टाटा बाय बाय, गुड नाइट।